अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज हम सीसीआट गए थे, वहाँ पर बहुत सारा पानी तो मेरे को डूब गया था। और भाई साहब यार, हमने तो बहुत मज़े किए। मैं बैठ रहा हूँ, ये पता नहीं क्या कर रहा हूँ। ये एंड था हमारा, हम जा रहे थे और ये मैंने चीज़ किया और ये मैंने पता नहीं क्या कर दिया और ये मैं स्माइल कर रहा हूँ, कैप है और ये समंदर है। और ये हम हाईवे पर गए थे, वहाँ पर बहुत मज़े किया। अपने कज़न के साथ गया था, वहाँ पर बहुत मज़े किए। वो बहुत दूर था, इतना दूर था कि मैं बता ही नहीं सकता। मेरे चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।